वेलकम माई यूट्यूब चैनल रेमेडी विद शाइस्ता। तो कैसे हैं आप सब। आज की जो मेरी वीडियो है वो उन लोगों के लिए जो बदलते हुए मौसम की वजह से बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, नज़ला ज़ुकाम बुखार हो जाता है। तो ये जो मेरी रेमेडी है ये आप इसे ज़रूर यूज़ करिएगा और वीडियो को पूरी एंड तक देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसमें इंग्रेडिएंट्स भी बताती जाऊँगी, कैसे यूज़ करना है, किस तरह पीना है, ये भी मैं आपको बताती जाऊँगी। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहले हमने लेना है इसके लिए 2 कप पानी। ये हो गया हमारा 1 कप पानी। ये हमारा हो गया 2 कप पानी। इसमें हमने 2 कप पानी ले लेना है और इसमें मेरे कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं वो मैं आपको बताती हूँ। इसमें हमने ले लेना है 1 जो है वो बड़ी इलायची, 2 जो है वो हमने छोटी इलायची ले लेनी है, 3 जो है हमने लौंग ले लेने हैं, 3 जो है वो हमने लौंग ले लेने हैं, 2 जो है हमने दालचीनी के टुकड़े ले लेने, 1 जो है हमने बादियानी फूल ले लेने हैं। ठीक है, हमने अब चूल्हे को ऑन कर दिया। चूल्हे को ऑन करके आपने ये 2 कप जो पानी है वो इतना पकाना है कि 1 कप पानी रह जाए। अच्छा, हमारा जो कावा है उसमें अच्छा खासा उबाल आ गया है। अच्छा, इसमें आपको एक चीज़ अगर आप डालना चाहें, ऑप्शनल अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहें तो कोई मसला नहीं है। तो मैं डालती हूँ एक चुटकी। आपने इसमें ले लेना है पत्ती, सिर्फ 1 चुटकी डालने के इसके कलर की वजह से, और कुछ भी नहीं। ठीक है, 1 चुटकी आपने इसमें पत्ती डाल लेना। अब इसको मज़ीद पकाएं। मज़ीद पका के जब 1 कप पानी रह जाए तो इसको छान लीजिएगा। चलिए, हमारा जो काढ़ा था वो रेडी हो गया है और रेडी हो गया। अब हमने इसमें कप में छान लेना है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा काढ़ा रेडी। अब हम इसमें 1 चम्मच जो है वो शहद डालेंगे। अगर आपके पास शहद हो तो ठीक है, वरना आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब इससे आपने चाय की तरह पीना है और यकीन करें ये ऐसा काढ़ा है कि आपने समझ लें जादुई काढ़ा है। अगर आपने दिन में 2 बार इसको इस्तेमाल कर लिया, आपके नज़ला, खांसी, गले में जो दर्द है वो और जो बुखार थोड़ा थोड़ा होता है वो सब इससे रिलीव हो जाएगा और आप कमाल के इसके रिजल्ट है। आप मजबूर हो जाएंगे मुझे फीडबैक देने का। हमारा काढ़ा है वो तैयार हो गया है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं मज़ीद अच्छी वीडियो आप तक लाती रहूँगी कि आप तक पहुँचते रहे और आप लोग बेनिफिट इससे उठाते रहें। ठीक है, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं अगली वीडियो में।